हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत से पहले जो रमज़ान आएगा उसमें दुनिया वालों को एक ऐसी खौफनाक और बुलंद आवाज़ का सामना करना पड़ेगा कि दुनिया का हर इंसान उस आवाज़ से डर जाएगा और हर कोई सोचने पर यह मजबूर हो जाएगा कि ये किस तरह की आवाज़ है, ये किसकी आवाज़ है। लेकिन किसी को भी उस आवाज़ के बारे में कुछ खबर ना होगी कि ये आवाज़ कहाँ से आई है। और फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस साल रमज़ान में ये दर्दनाक आवाज़ सुनाई दे तो चाहिए कि उस साल अपने घर में 1 साल का राशन इकट्ठा जमा कर ले, क्योंकि उसके बाद अल्लाह ताला रिस्क को दुनिया से उठा लेगा।